भैया पूजा के लिए फल चाहिए थे। ले लो। ये सेब कैसे दिए? इंसान इंसान को ठग सकता है, उसको नहीं। 300 रुपये किलो है जी। 1 किलो कर दो फिर। हाँ, अरे राशन लेने जा रहा हूँ। हाँ जा रहा हूँ। हे प्रभु तेरी माया तू ही जाने। थोड़ी देर पहले तक तो भोग लगाने के पैसे ही नहीं थे और अब तेरी माया भी अद्भुत है प्रभु।